सो हे गाइस, गुड मॉर्निंग, राधे राधे सभी को। तो दिल्ली में चल रहा था काफ़ी दिनों से मौसम खराब, तो फाइनली कल रात हमारे यहाँ पर बहुत अच्छी बारिश हुई। पर उसी बारिश और आंधी तूफान के चलते ने बहुत बड़ा कांड हो गया मेरे रूम के जस्ट बगल में। मेरे जस्ट बगल में एक फ्लैट बन रहा था जिसका 6th फ्लोर बन रहा था, और क्या हुआ कि उस आंधी तूफान से 6th फ्लोर की दीवार नीचे गिर गई थी सीधा, और ऑन द स्पॉट के नीचे 3 बंदे थे और उनकी डेथ हो चुकी थी सीरियसली। पुलिस वगैरह आई थी और उन्होंने बिल्डिंग वगैरह सीज वगैरह करा और बहुत बड़ा कांड हो गया है। आप वीडियो में भी देख सकते हो, पूरी ऊपर की दीवार नीचे आके सड़क पे गिरी हुई थी। उसके नीचे 2-3 बंदे थे जो दबे पड़े हुए थे। किसी की हिम्मत नहीं हो रही थी उनको वहाँ से हटा दे, पर इतने देर में बारिश भी हो गई थी और मैं भी वहाँ से जल्दी जल्दी अपने रूम में आ गया। और हमने अपने दोस्तों वगैरह से बातचीत वगैरह करी कि यार ये क्या हो गया, ये सो वगैरह वगैरह। तो इस चिप को इग्नोर करते हुए हमने अपना पहले खाना वाना खाया और थोड़ा मैच वैच देखा। तो आज की वीडियो बस दोस्तों इतना ही। अगर चैनल पर नए हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर दो यार।